दोस्तों क्रीड एवेंटस जो कि सबसे ज़्यादा हाइप्ड और बहुत ही महंगा आता है, $500 से भी महंगा, और उसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। उसका मेरे हाथ एक बहुत ज़बरदस्त क्लोन लगा है। आप देख सकते हैं ये मेड इन यूएई है। आज इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे। इसका नाम है हमीदी एडिक्टेड इंटेंस। परफॉर्म कंसंट्रेशन है और वाटर इसका जो बेस है, अल्कोहल इसमें नहीं यूज़ हुआ है। यहाँ पे इंपोर्टर वगैरह के कुछ नाम हैं। 4000 इसकी एमआरपी है, बट आपको इतने नहीं देने होंगे। ये मैं देख रहा हूँ 2200-2300 में मिल रहा है। मैंने इसे 1800 में फ्लिपकार्ट से लिया है और पैकेजिंग इसकी ठीक ठाक है। अभी हम लोग जल्दी से इसकी बॉटल निकाल के देखते हैं। और ये ब्रांड मैं आपको थोड़ा सा बता दूं, ये स्टर्लिंग के अंडर आता है। स्टर्लिंग मेन पेरेंट कंपनी है, वो ही अरमाफ का भी ओनर है। अरमाफ की तरफ से बहुत ही जो सबसे अच्छा क्लोन माना जाता है क्रीड एवेंटस का, वो है क्लब दे नो इंटेंस मैन। और दोनों ही एक ही ब्रांड के अंडर हैं, दोनों ही एक जैसा स्मेल करते हैं, लेकिन वो फ़र्क ये है कि वो अल्कोहल उसका बेस है, तो वो अच्छा प्रोजेक्ट वगैरह करता है और उसकी थोड़ी लास्टिंग भी ज़्यादा है, मैंने सुना है। इसकी थोड़ी बहुत कम है, बट प्राइस लगभग आधा है उससे। हाँ, एक फ़र्क है दोस्तों, ये 110 ml है और वो 150 ml है। ठीक ठाक पैकेजिंग है, क्वालिटी ठीक ठाक है। बॉक्स की बॉटल निकाल के देखते हैं। तो कैप जो है दोस्तों बहुत हैवी है, अच्छा खासा हैवी कैप है। और इस तरह की इसकी कुछ ग्लास की ब्लैक कलर की बॉटल है। स्प्रेयर भी इसका मैंने चेक किया था तो अच्छा है। और नीचे आप देख लीजिएगा, छोटा छोटा इन्होंने एक्सपायरी और मैन्युफैक्चरिंग डेट, बैच नंबर लिखा है। दोस्तों क्रीड एवेंटस जो कि सबसे ज़्यादा हाइप्ड और बहुत ही महंगा आता है, $500 से भी महंगा, और उसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। उसका मेरे हाथ एक बहुत ज़बरदस्त क्लोन लगा है। आप देख सकते हैं ये मेड इन यूएई है। आज इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे। इसका नाम है हमीदी एडिक्टेड इंटेंस। परफॉर्म कंसंट्रेशन है और वाटर इसका जो बेस है, अल्कोहल इसमें नहीं यूज़ हुआ है। यहाँ पे इंपोर्टर वगैरह के कुछ नाम हैं। 4000 इसकी एमआरपी है, बट आपको इतने नहीं देने होंगे। ये मैं देख रहा हूँ 2200-2300 में मिल रहा है। मैंने इसे 1800 में फ्लिपकार्ट से लिया है और पैकेजिंग इसकी ठीक ठाक है। अभी हम लोग जल्दी से इसकी बॉटल निकाल के देखते हैं। और ये ब्रांड मैं आपको थोड़ा सा बता दूं, ये स्टर्लिंग के अंडर आता है। स्टर्लिंग मेन पेरेंट कंपनी है, वो ही अरमाफ का भी ओनर है। अरमाफ की तरफ से बहुत ही जो सबसे अच्छा क्लोन माना जाता है क्रीड एवेंटस का, वो है क्लब दे नो इंटेंस मैन। और दोनों ही एक ही ब्रांड के अंडर हैं, दोनों ही एक जैसा स्मेल करते हैं, लेकिन वो फ़र्क ये है कि वो अल्कोहल उसका बेस है, तो वो अच्छा प्रोजेक्ट वगैरह करता है और उसकी थोड़ी लास्टिंग भी ज़्यादा है, मैंने सुना है। इसकी थोड़ी बहुत कम है, बट प्राइस लगभग आधा है उससे। हाँ, एक फ़र्क है दोस्तों, ये 110 ml है और वो 150 ml है। ठीक ठाक पैकेजिंग है, क्वालिटी ठीक ठाक है। बॉक्स की बॉटल निकाल के देखते हैं। तो कैप जो है दोस्तों बहुत हैवी है, अच्छा खासा हैवी कैप है। और इस तरह की इसकी कुछ ग्लास की ब्लैक कलर की बॉटल है। स्प्रेयर भी इसका मैंने चेक किया था तो अच्छा है। और नीचे आप देख लीजिएगा, छोटा छोटा इन्होंने एक्सपायरी और मैन्युफैक्चरिंग डेट, बैच नंबर लिखा है।